दुबई में करोड़ों की सुपर कार्स गलियों में खड़ी हुई धूल चाटती रहती हैं, जिन्हें अमीर लोग हमेशा के लिए छोड़ जाते हैं, वो भी चाबी लगी हुई। पर क्यों? और सबसे इम्पोर्टेंट, क्या हम इन पर कब्जा कर सकते हैं? हाँ, लेकिन तरीका लास्ट में ही बताऊंगा। तो अक्सर होता यह है कि लोग बाहर से दुबई आकर मस्त लोन लेकर बिजनेस वगैरह करके ये लग्जरी कार्स खरीद लेते हैं, लेकिन जब फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से वो पैसे नहीं चुका पाते तो उन्हें पहली फुर्सत में दुबई से निकलना पड़ता है, क्योंकि अपने इंडिया में बैंक करप्ट होने पर जेल नहीं होती, लेकिन दुबई में बैंक करप्ट होना क्राइम है, तो जेल जाना पड़ता है। इसीलिए करोड़ों की लग्जरी कार्स छोड़कर भाग जाते हैं, जिन्हें आप बहुत सस्ते में खरीद सकते हैं।